दोस्तों ये बच्चे पहली बार आज पार्क में आए हैं, पहली बार खेल रहे हैं पार्क में। ओए डीजल, लेके भाग गया बॉल। वो डीजल घास खा रहा है, किसको नहीं खा रहा है। पिस्टल जंप पिस्टल आप नहीं सुन रहे। ये बॉल बाल से खेलना सब छोड़ दिया भाई, अब ये घास में खेलने लग रहे हैं, ये घास पाड़न लग रहे हैं। ये देखो दोनों को। ओए पिस्टल, ये देखो पहली बार आए हैं आज ये पार्क में, चीज़ों को देख रहे हैं कैसे कैसे होती हैं। वो नहीं है, नहीं करते हम नहीं हुए तो जब पड़ेंगे हम होंगे ना, उनको पता है मालिक साथ है ना, तो वो कुछ करने नहीं देगा। नो तो हो गया, वो बस वो देख रहा है। पर ये तुम बोल रहे कभी आ नहीं रहे। अभी ये मस्त हो रहे हैं अपने आप। ये देखो गाइस, मेरे फादर साहब हैं, उनके पास जाके खड़ा हो गया, इसको गुस्सा आ रहा है। ये भी आ गया ही इसकी आवाज़ सुन के। ये दोनों भाई फुल मस्ती में हो रहे हैं। ये देखो घास के साथ खेल रहे हैं। पहले से साइज भी थोड़ा सा बड़ा हुआ है। डीजल ये देखो भाई कहाँ से रोटी उठा लिया है, रोटी का टुकड़ा खाने लग रहा है, वो भी लग गया उसमें रोटी खाने।
और राइस।